आज मैं आपको गाजर का हलवा बनाने की रेसिपी बताऊंगी जो खाने में बहुत अच्छी लगती है। आपने बहुत सारे गाजर का हलवा बनाए भी होंगे और खाए भी होंगे, लेकिन आज इस तरीके से बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। मैं इसे अच्छे से साफ़ कर ली हूँ। 2 केजी गाजर को मैं इसमें घिस लूँगी। मैंने गाजर को अच्छे से घिस लिया है। 1 कटोरी दूध ली है। ये इलायची, 2 तेजपत्ता, इलायची पाउडर, ड्राई फ्रूट्स मैंने अच्छे से काट लिया है। 1 कटोरी चीनी है, लगभग 200 से 250 ग्राम। 1 कटोरी खोआ और ये घी। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। कुकर अच्छे से हीट हो चुकी है। मैं कुकर में ही बनाऊंगी। मैंने यहाँ घी रखा है 2 टीस्पून। इसे अच्छे से कड़कने देंगे। इसमें 2 तेजपत्ता, इलायची पाउडर, इसमें पूरा गाजर मैं ऐड कर दूँ। मुझे इसी में पूरे गाजर का हलवा तैयार कर देना है। गाजर अपना पानी छोड़ दिया है। ये अब क्वांटिटी कम हो गई है पहले से। इसमें अब हम मिल्क ऐड करेंगे। और ये चीनी। चीनी डालने से इसका पानी और ज़्यादा छोड़ेगा गाजर में। बस इतनी ही पानी में इस गाजर को गलाएंगे। इसे हम लो फ्लेम पे इसे 2 से 3 सीटी लगाएंगे। इसमें इतना पानी है, इतना ही पानी में गाजर अच्छे से गल जाएंगे। इसे अब हम लो फ्लेम पे 2 से 3 सीटी लगाएंगे। अब हाई फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। जितनी अच्छे से ये भूनेंगे उतना ही अच्छा इसका टेस्ट आएगा। अब इसका सारा पानी को हम अच्छे से सुखाएंगे। इसको सुखाने में थोड़ा टाइम लगेगा, 30 मिनट तक। इसे अच्छे से भून लेंगे। लगभग सब पानी सूख चुकी है। अब ज़्यादा पानी इसमें है नहीं, बहुत कम बचा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे खोआ। आप एक्स्ट्रा चीनी यूज़ करते हैं तो और भी चीनी यूज़ कर सकते हैं, डाल सकते हैं इसमें। गाजर तो ऐसे भी मीठी ही रहती है। अब थोड़ा सा और घी डालेंगे। इसे खोआ को अच्छे से मेल्ट कर देंगे। गाजर में एकदम मिल जाए अच्छे से।
खोआ को हम अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे, गाजर और खोआ दम एक जैसी हो जाए। और इसे अभी लगभग और भूनेंगे। गाजर अच्छे से तैयार हो चुके हैं और अच्छे से भून भी गए हैं। मैंने अलग से एक छोटी कढ़ाई ली है, उसमें हम ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे। तड़का समझ लीजिए एक तरह से। मैंने अच्छे से ड्राई फ्रूट्स को वॉश कर लिया है। इसे ज़्यादा हीट नहीं करना है कि जल जाए, बस हल्के हाथों से फ्राई करेंगे। इससे गाजर का हलवा का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। ये काजू किशमिश सब जले ना, ड्राई फ्रूट्स जले ना, इससे बहुत ही अच्छे फ्लेवर आते हैं गाजर के हलवे में। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, खाने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। अब हमारा गाजर का हलवा रेडी है, बस इसे सर्व करना है। आप बनाएं घर पे, अपने मेहमानों से, अपने परिवार से, अपने फैमिली से तारीफ़ सुने।